ణమో ఐర్యాణం ణమో వజ్రాయణం ణమో లోయే త్రికాళవర్తి సవసావనం మంగళం భగవాన్ వీరో మంగళం గౌతమో గళి మంగళం కుందకుందార్యో జైన్ ధర్మోస్తు మంగళం సర్వమంగళ్య మాంగళ్యం సర్వకళ్యాణకారకం ప్రధానం సర్వధర్మాణం జైనం జయతు శాసనం ఓంకార బిందు సంయుక్తం నిత్యం ధ్యాయంతి యోగిన కామదం మోక్షదం చైవ ఓంకారాయ నమో నమః. నమ సమయ సారాయ స్వానుభూత్య చకాస్తే చిత్ స్వభావాయ భావాయ సర్వ భావాంతర్చితే అజ్ఞాంతి విరాంధానాం జ్ఞానా జన శలాకయ చక్షురుమిళితం యనం తస్మై శ్రీ గురువే నమః. ఆత్మా జ్ఞానం స్వయం జ్ఞానం జ్ఞానాద్ అన్యత్ కరోతి కిం పరభావస్య కర్తాత్మా మోహోయం వ్యవహారిణం. మంగళమయ మంగళకరణ వీతరాగ విజ్ఞాన నమూతా హి జాతే భయ హరిహంతాది మహాన్. ఓం నమ సిదేవ్య నమ సిదేవ్య నమ సిదేవ్య. మహావీర పరమాత్మా కా శాసన, కుంకుం ఆచార్య భగవాన్ కీ ఆమ్నాయ్, అమృతచంద్ర ఆచార్య భగవాన్ కీ పరంపరా మే పూజ్య గురుదేవ్ శ్రీ కా భరత్ క్షేత్ర మే పదార్పణ హువా, వా అప్నే ఆప్ మే భరత్ క్షేత్ర కే భవ్య జీవో కా భావి హోనహార్ కా సూచక హై. క్యూంకి ఆజ్ కుంకుం ఆచార్య భగవాన్, అమృతచంద్ర ఆచార్య భగవాన్, జైసేన్ ఆచార్య భగవాన్ ఇత్యాది సభీ ఆచార్య భగవంతో కా ముని భగవంతో కా హృదయ పూజ్య గురుదేవ్ శ్రీ కే ద్వారా జిస్ తరహ సే స్పష్ట హువా సే మే ఇస్ కాల్ కా ఏక్ అచంబా హై. ఉండా అవసర్పణి కాల్ మే భవ్య జీవో కా భావి హోనహార్ జిస్కా హై ఉన్హీ కో పూజ్య గురుదేవ్ శ్రీ కీ వాణీ కా యోగ్ హోతా హై. ఆజ్ పూజ్య గురుదేవ్ శ్రీ కా మిల్నా మనే మనో పంచమ కాల్ మే తీర్థంకర్ పురుష్ కా మిల్నా. ఏక్ గురుదేవ్ శ్రీ కే ఆనే పే జైన్ శాసన పూర్ణ జీవిత హో చుకా. ఆజ్ గురుదేవ్ శ్రీ కే బినా జినేంద్ర శాసన కి ఆజ్ కే దిన్ మే కల్పనా కర్నీ భీ ముష్కిల్ థీ, క్యూంకి జిస్ వక్త్ పూజ్య గురుదేవ్ శ్రీ నే పరివర్తన్ కియా ఉస్ వక్త్ పుణ్య సే ధర్మ ఔర్ పాప సే అధర్మ ఇత్ని హీ పరిభాషా ధర్మ కి రహ గయీ థీ. లేకిన్ పుణ్య ఔర్ పాప దోనో హీ పాప హై ఐసా కహనే వాలా పురుష, తు పరమాత్మ తత్వ హై ఐసా కహనే వాలా పురుష, తు బాద్శా రాత్ కో బాత్ కర్ తో సా బజ్ జాయ్ వహీ బాద్శా హై ఐసా కహనే వాలా పురుష, ఆజ్ పూజ్య గురుదేవ్ శ్రీ నహీ మిల్తే తో అపన్ కహాన్ సే సమజ్తే. సహీ మే అపన్ సబ్ కో పరమ సౌభాగ్యశాలీ హై కి గురుదేవ్ జైసే పురుష్ కా మిల్నా హువా. జిసే పూజ్య సోగానీ జీ కహతే హై కి గురుదేవ్ శ్రీ కా మిల్నా హై అనంత తీర్థంకరో సే అధిక హై ఉపకార పూజ్య గురుదేవ్ శ్రీ కా, క్యూంకి జో బాత్ అనంత కాల్ మే సమజ్ మే నహీ ఆయీ వో బాత్ గురుదేవ్ శ్రీ కే ప్రవచన్ సే సీధీ సమజ్ మే ఆతీ హై. యే సహీ మే ఏక్ అద్భుతతా ఔర్ అలౌకికతా హీ కహీ జా సక్తీ హై. ఔర్ సమయసార్ జైసా పరమాగమ్ జో ఆచార్య భగవన్ నే మహావిద్య సే సిమందర్ పరమాత్మా కే పాస్ మే జాకర్ ఆఠ దిన్ దివ్య ధ్వని సున్కర్ శ్రుత కేవలియో కా పరిచయ కర్కే భరత్ క్షేత్ర మే వాపస్ ఆకర్ జిస్ గ్రంథ్ కీ రచనా కీ ఐసా మహాన్ పరమాగమ్ సమయసార్ జీ గ్రంథాధిరాజ్ జిస్కో భారత్ కా భగవాన్ కహా జాతా హై. సహీ మే ఛఠ్ఠీ గాథా ఏక్ ఐసీ గాథా హై జహాన్ పే సమయసార్ కీ శురువాత్ భీ హై ఔర్ సమయసార్ కీ పూర్ణతా భీ హై. క్యూంకి ఏక్ సే పాంచ్ గాథా తో ప్రిఫేస్ హై, ఉపోద్ఘాత్ హై, పూర్వ భూమికా హై, జిస్కే అందర్ మే సిద్ధ భగవంతో కీ స్థాపనా, స్వ సమయ పర సమయ కీ వస్తు వ్యవస్థ, ఏకత్వగత నిశ్చయ, సర్వ పదార్థ ద్రవ్య గుణ పర్యాయ సే సంపన్న హై, ఉసీ సే సబ్ కోయ్ సుందర హై ఐసా ప్రమాణ కా నిశ్చయ, అనాదికాల్ సే జీవ్ కో కామ భోగ బంధన్ కీ కథా కా పరిచయ హై ఉస్కీ బాత్. ఔర్ ఫిర్ పాంచ్వీ గాథా మే అప్నే గురు పర్యంత జో ఉపదేశ హమే మిలా హై ఉస్కో అనుభవ కర్కే హమ్ ఆప్కో బతా రహే హై, బతాయే తో ఆప్ అనుభవ కర్కే ప్రమాణ కర్నా ఐసీ ప్రతిజ్ఞా కర్కే ఏకత్వ విభక్త ఆత్మా కీ బాత్ ఛఠ్ఠీ గాథా సే శురూ కర్తే హై. తో ఏ గాథా సహీ మే పెహలీ గాథా హై
और पहली गाथा में पूरा समयसार आ जाता है। समयसार दो जगह पर है, एक तो समयसार शास्त्र जिसकी रचना कुनकुन आचार्य भगवान ने की, जिसकी टीका अमृतचंद्र आचार्य भगवान ने की, जिसका भावार्थ जयचंद पंडित जी ने किया और जिसका हृदय पूज्य गुरुदेव श्री ने खोला, ऐसा एक समयसार। और दूसरा समयसार, समय माने छह पदार्थ, उस पदार्थ में सार जीव पदार्थ है। और दूसरी तरह से देखा जाए तो जीव माने समय और जीव में सार शुद्धात्मा, वो समयसार है। ऐसा समयसार कैसा है और उसका स्वरूप क्या है और कैसे वो जाना जाता है, उसका प्रश्न आचार्य भगवान ने शिष्य के मुख में रखा और उसका उत्तर जो आचार्य भगवान ने दिया और गुरुदेव के मुखारविंद से उसकी जो स्पष्टता हुई, सही में मानव सीधी दिव्य ध्वनि आई। यहाँ पर कुनकुन आचार्य सिमंदर परमात्मा के पास गए थे, उस वक्त पूज्य गुरुदेव श्री की वहाँ उपस्थिति थी। उसलिए गुरुदेव श्री ऐसा कहते हैं कि सिमंदर भगवान पासे थी और कुनकुन भगवान को प्रत्यक्ष देखकर जो बात आई है वो बात यहाँ पर कही जा रही है। तो सही में आज गुरुदेव श्री पे मिलने पे हमें सिर्फ महावीर भगवान ही दूसरे महावीर के रूप में नहीं मिले, लेकिन महाविदे के सिमंदर भी भरत क्षेत्र में मिल रहे। तो एक ऐसा सुवर्ण काल, एक ऐसा त्रिवेणी संगम पूज्य गुरुदेव श्री के कारण इस युग में हुआ है, क्योंकि ज्ञानी तो इस युग के अंदर में बहुत हुए और बहुत ही होंगे, लेकिन गुरुदेव जैसा वक्ता 2500 वर्ष में न हुआ है और 18,500 वर्ष में होने वाला नहीं है। तो बात अत्यंत निश्चित है, क्योंकि जिस तरह से वस्तु का प्रतिपादन, वस्तु व्यवस्था की स्पष्टता, प्रमाण से एक सत्ता, नई से दो सत्ता, उसकी जो व्यवस्था पूज्य गुरुदेव से ने जिस तरह से बताई, जब अशुद्धता की बात आवे तो अशुद्धता है, पर्याय में मलिनता है, ऐसा नहीं जाने तो मिथ्यात्व, और जब स्वभाव की बात करें तो पर्याय पर द्रव्य और अद्रव्य कहें, तो ये जो नई से दो सत्ता की बात और प्रमाण से एक सत्ता की बात जिस तरह से पूज्य गुरुदेव श्री ने स्पष्ट की, सही में इस युग का आश्चर्य ही कहा जा सकता है। इसके अलावा ये बात, ऐसी बात गुरुदेव के मुखारविंद से जो जरी है, सही में परम परम आश्चर्यकारी है। और इतना ही नहीं, हम सभी का परम सौभाग्य है कि गुरुदेव के युग में, गुरुदेव के सानिध्य में जो कोई रहे हो तो परम परम सौभाग्यशाली, लेकिन जो गुरुदेव के समय में नहीं थे, लेकिन आज 9,300 प्रवचनों के माध्यम से जो गुरुदेव को प्रत्यक्ष देख सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं, उनकी वज्रवाणी का रसा स्वादन कर सकते हैं, वो सही में श्रेय पूज्य गुरुदेव श्री का है। गुरुदेव श्री हमारे और आपके लिए महाविदे से भरत क्षेत्र में आए। यदि गुरुदेव श्री ऐसा मानते थे, ऐसा गुरुदेव श्री के मुखारविंद से भी बहुत दफे निकलता था कि मैं यहाँ गरीब देश में क्या आ बीचेगा, मैंने अध्यात्मति गरीब देश में क्या आ बीचेगा, परंतु हे गुरुदेव, आपके आने से देश गरीब नहीं रहा, ये देश अध्यात्म से अमीर हो गया। इतना अमीर हुआ कि आपके साथ साथ सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, लाखों जीव भरत क्षेत्र से मोक्ष में जाएंगे, आपके समोह शरण में मुनि दीक्षा धारण करके सिद्ध पद को प्राप्त करेंगे। तो इस देश को आपने अमीर बनाया है, उसके लिए हमारे लिए तो आप दूसरे महावीर और दूसरे सिमंदर है। ये कहकर गुरुदेव श्री के चरणों में सत सत वंदन, कोटि कोटि वंदन करते हुए, गुरुदेव श्री का अनंत अनंत उपकार मानते हुए, गुरुदेव श्री से नम्र निवेदन करते हुए कि प्रभु, आप जितना समय इस युग में चार गति के अंदर में, यानी चार भाव के अंदर में आप जहाँ जहाँ रहे, बस हम सभी आपके चरणों में रहे और अपने आत्मा की आराधना करते हुए, हम आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, आप आपके आराधना करना, हम अपनी आराधना करेंगे, लेकिन आपको देखते हुए हमारी आराधना करेंगे। जैसे जिन प्रतिमा को देखते हुए कि जिन प्रतिमा जी अपने स्वरूप के अंदर में, जिनेन्द्र भगवान अपने स्वरूप के अंदर में मग्न है, हमारे सामने नहीं देखते, तो फिर हम भी भगवान के सामने नहीं देखते, अपने सामने देखते हैं। इसलिए इसी तरह से है गुरुदेव, हम आपको खलेल नहीं पहुंचाएंगे, डिस्टर्ब बिल्कुल नहीं करेंगे, आप जो करते होंगे उसको करने देंगे, लेकिन आप जो करते होंगे वो हम लोग भी सबको करते रहेंगे, ऐसा वचन देते हुए है गुरुदेव श्री इस मार्ग के अंदर में आपकी बताई हुई वाणी, आपका बताया हुआ मार्ग, आपका स्पष्ट किया हुआ आचार्य भगवंतों का और जिनेन्द्र भगवंतों का हृदय, उसको यथा तथ्य समझ कर, जहाँ से आप कह रहे हैं वहाँ से समझ कर, उसमें कुछ भी आगे पीछे न करके उसी मार्ग में आगे बढ़ते हुए, आपकी खेस पकड़ते हुए, खेस का छिड़ा पकड़ते हुए, सिद्ध दशा तक प्रभु आपको नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे, हम सभी का वचन है।
अब ये छठवीं गाथा कुनकुन आचार्य भगवान की एक महान रचना और कुनकुन आचार्य भगवान का हृदय खोलने वाले अमृतचंद्र आचार्य भगवान की टीका आत्मख्याति नामक इस गाथा की अद्भुतता यह है कि इसके अंदर में दो पैराग्राफ है। पहला पैराग्राफ ध्येय का पाठ है, दूसरा पैराग्राफ गेय का पाठ है। पहले पैराग्राफ के अंदर में सबको सम्यक दर्शन हो जाए और सम्यक दर्शन किसी को न हो जाए तो दूसरे पैराग्राफ के अंदर में अति अवश्य हो जाए, ऐसा अद्भुत विधान वस्तु की व्यवस्था को बतलाकर पूज्य गुरुदेव श्री ने स्पष्ट किया है। सही में एक गुरुदेव श्री की ताकत है जिन्होंने ध्येय की व्यवस्था और गेय की व्यवस्था, ध्येय को भी अवैध बताया और गेय को भी अवैध बताया। अब किस तरह से, किस विधि से, ये अपन पूज्य गुरुदेव श्री के मुखारविंद से ही सुनेंगे। समय सार सिद्धि भाग एक में पूज्य गुरुदेव श्री का 20 नंबर प्रवचन, 21 नंबर प्रवचन और 22 नंबर प्रवचन, ये तीन प्रवचनों के अंदर में पूरी छठी गाथा का विस्तार है। अब पूरा का पूरा शब्द टू शब्द अर्थ करना तो असंभव सा है 7 स्वाध्यायों के अंदर में, लेकिन उसमें जो मूल मूल जो बात है जो गुरुदेव ने बताई उसी रास्ते पे चलते हुए अपन उसी का स्वाध्याय करेंगे। और गुरुदेव ने जो मार्ग बताया है, जिस तरह से बताया, जिस विधि से बताया, उस विधि से समझने का यथा तथ्य प्रयत्न सभी आत्मार्थियों को करना है, क्योंकि तत्व निर्णय इस जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि हो सकती है। अनादि काल में आत्मा की व्यवस्था बहुत सुनी, 11 अंग 9 पूर्वक अनंत बार पाठी हुआ, पाठी होकर अनंत बार नवमी ग्रहवेग तक गया, लेकिन मैं शुद्धात्म तत्व ही हूं ऐसा नक्की करके ऐसा निर्णय आज तक नहीं किया। क्योंकि निर्णय जहां पे हो, यथार्थ निर्णय जहां, निर्णय के बाद यथार्थ निर्णय होने पर उसको ये बात भाषित हो जाती है कि अभी अल्पकाल के अंदर में स्वभाव दिख जाएगा, स्वभाव जानने में आ जाएगा, इतना स्पष्ट हो जाता है तत्व निर्णय की इतनी ताकत है। और तत्व निर्णय में जैसा आत्मा भाषित होता है वैसा ही आत्मा अनुभूति में आता है, तब पता चलता है तो तत्व निर्णय में ऐसा ही आत्मा आया था। तो ये यथार्थ निर्णय की भी भूमिका है। ये सारी की सारी बात पूज्य गुरुदेव श्री ने इस गाथा के हृदय को खोलते हुए हमें उपकृत किया है, हमें मोक्ष मार्ग दिखलाकर, मोक्ष को हथेली में देकर। सही में प्रभु तो शुद्धात्मा ही है, तो भगवान आत्मा ही है, ऐसा जिस तरह से, जिस विधि से स्पष्ट किया, हम सबको गुरुदेव श्री के हृदय को समझकर उस मार्ग पे आगे बढ़ते हुए मक्कमता के साथ, निर्णय के साथ, निश्चितता के साथ, निर्भयता के साथ, निसंगता के साथ, निसंग स्वभाव की ओर आगे बढ़े, इस मंगल भावना के साथ में ये छठी गाथा की अपन शुरुआत करते हैं। हरि की सबको एक साथ में लेंगे। नति अप्रमत के प्रमत नति जे एक नायक भाव छे ए आचार्य भगवान एक ज्ञायक भाव को पहले बतलाते हैं अमृतचंद्र आचार्य भगवान। कुनकुन आचार्य भगवान ने अप्रमत प्रमत नहीं वहाँ से शुरुआत की, अमृतचंद्र आचार्य भगवान ने एक ज्ञायक भाव से शुरुआत की। अब एक ज्ञायक भाव है कैसा, इसकी टीका के ऊपर पूज्य गुरुदेव श्री का प्रवचन है 202 नंबर के पृष्ठ पे ऊपर। जे पोते पोता थी जिस सिद्ध हुआ थी, पोते पोता थी 70 रुपये वस्तु। इसके पहले जो प्रश्न पूछा शिष्य के मुख में कि शुद्धात्मा कौन छे कि जिन्हों स्वरूप जानू चाहिए। देखिए प्रश्न भी अत्यंत गंभीर प्रश्न है और सीधा प्रश्न है, स्ट्रेट टू द पॉइंट है। जब आचार्य भगवान ने अनुभव से प्रमाण करने का उपदेश दिया तो बात अन्य कहीं पर नहीं जाती, 6 द्रव्य पे, कर्मों की व्यवस्था पे, रागादि भाव, भाव कर्म पे, प्रकर्म की प्रकृतियों पे, 7 तत्वों के विस्तार पे नहीं जाकर सीधी बात शुद्धात्मा कौन छे कि जिन्हों स्वरूप जानू जोइए। अद्भुत प्रश्न है। अद्भुत प्रश्न इसलिए है कि अनादि काल में जो प्रयोजनभूत तत्व जो है वो शुद्धात्मा है, और ये शुद्धात्मा मैं हूँ ऐसा विश्वास जीव को अनादि काल से नहीं हुआ।
भाषा में आया, धारणा में आया, वांछन में आया, विचार में आया, बुद्धि में आया, न्याय में आया, लॉजिक में आया, लेकिन श्रद्धा ज्ञान में नहीं आया। क्योंकि श्रद्धा ज्ञान में आवे और वस्तु के ऊपर दृष्टि न जाए ऐसा हो नहीं सकता। अतीन्द्रिय ज्ञान का विषय नहीं है, अतीन्द्रिय ज्ञान का विषय है। और अतीन्द्रिय ज्ञान प्रत्येक समय जीव को, जीव का स्वभाव है अतीन्द्रिय ज्ञान। उस अतीन्द्रिय ज्ञान में पकड़ में आने वाली चीज है, इंद्रिय ज्ञान से पकड़ में आने वाली चीज नहीं है। क्योंकि जो वस्तु अबद्ध स्पष्ट है, अबद्ध है, उसको बुद्धि से, विचार से, स्वाध्याय से प्राप्त नहीं किया जा सकता। उसको अतीन्द्रिय ज्ञान से पकड़ के उसकी अनुभूति हो सकती है। तो इसलिए शुद्धात्मा कौन है, शुद्धात्मा कैसा है, इसकी वस्तु व्यवस्था कैसी है, इसकी हयाति कैसी है, इसका आत्मलाभ कैसा है, वहां से आचार्य भगवान ने शुरुआत की। क्या किया? जो स्वयं स्वयं से ही सिद्ध होने से, जे पोते पोता थी ज सिद्ध हुआ थी, एकांत किया। मैंने टीका की शुरुआत में सीधा एकांत किया कि जो स्वयं स्वयं से ही सिद्ध होने से, स्वयं स्वयं की सत्ता रूप वस्तु होने से, अपनी जो वस्तु जो है, स्वभाव जो है, हयाती जो है, आत्मलाभ जो है, वो कैसा है। वस्तु पोते पोता थी जो हुआ थी, पोता थी जो सिद्ध हुआ थी, उसका होनापना, उसका अस्तित्व, उसकी वस्तु व्यवस्था अनादि से अपने से ही है, उसका कारण कोई नहीं है, स्वयं सिद्ध है। वो स्वयं सिद्ध कैसा है? स्वयं सिद्ध भगवान है। स्वयं सिद्ध भगवान है, उतनी ही वस्तु है। क्योंकि यहां पे वो वस्तु दिखानी है जो अप्रमत और प्रमत से रहित है। अप्रमत और प्रमत, 1 से 6 प्रमत और 7 से 14 अप्रमत, ऐसे गुण भेद जो जड़ भाव है उससे भगवान आत्मा रहित है। आचार्य भगवान भी अपने स्वभाव की मस्ती में मस्त रहते हुए त्रिकाली ध्रुव परमात्मा को ध्येय बनाते हुए उसमें जब मस्त हो जाते हैं, उस अनुभूति में से बाहर आकर कहते हैं कि ये भगवान आत्मा जो है, ध्येय स्वरूप परमात्मा जो है, त्रिकाली ध्रुव परमात्मा तत्व जो है, परम पारिणामिक भाव जो है, चिदानंद घन बिंब जो है, वो एक वस्तु है, वो एक ज्ञायक भाव है, वो परम पारिणामिक भाव है, वो अपरिणामी भाव है, वो निष्क्रिय भाव है, वो ध्रुव भाव है, वो एक रूप रहने वाला भाव है, वो स्थिर भाव है, वो अनादि अनंत एक रूप है। ऐसी सबकी अपनी सत्ता है, द्रव्य की सत्ता जो है वो अपने से है, और पर्याय यानी प्रमत और अप्रमत पर्याय और दूसरी सत्ता है, भिन्न सत्ता है, उसमें भगवान आत्मा नहीं आता। भगवान शुद्धात्मा कैसा है? तो शुद्धात्मा शुद्ध परिणाम, शुद्ध रूप नहीं परिणमता, ऐसा शुद्ध है। शुद्धात्मा शुद्ध क्यों है? क्योंकि शुद्ध रूप नहीं परिणमता, उसलिए शुद्ध है। प्रभु ये बात तो समझनी होगी। क्यों ऐसी बात आचार्य भगवान कहते हैं, क्यों ऐसी बात गुरुदेव श्री कहते हैं? शुद्ध रूप नहीं परिणमता, इसलिए शुद्ध है, क्योंकि परिणमन से सदा ही रहित है। तद्रूप न भवति, ऐसी वस्तु है, एक रूप रहने वाली वस्तु है, स्वभाव से संपूर्ण है, स्वभाव से परिपूर्ण है। स्वभाव की सत्ता है ना, तो सत्ता अपने से होती है। अब जो सत्ता अपने से हो, अपने से कृत्य कृत्य है, अपने से परिपूर्ण है, एक रूप रहने वाली सत्ता है, त्रिकाल एक रूप, वर्तमान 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 वर्तमान, चेतन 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 चेतन, ऐसी अपनी सत्ता है, ऐसी ध्रुव सत्ता है, वो मैं हूं, ऐसा आदर, ऐसा सत्कार, ऐसा स्वीकार, ऐसी श्रद्धा, ऐसी मान्यता, ऐसा विश्वास, ऐसा निर्णय, इसी को ही जीवन की उपलब्धि कहा जा सकता है। ये चीज नहीं हुई आज तक, क्योंकि स्वभाव का श्रद्धान हो, स्वभाव का विश्वास हो, स्वभाव अपने से स्वयं सिद्ध हो, इस बात का एहसास हो, तो उसकी महिमा आती ही आती है।
कि वो किसी से पराधीन नहीं है, किसी के कारण नहीं है, वह कारण परमात्मा है, अकर्ता परमात्मा है, अभोक्ता परमात्मा है, अविदक परमात्मा है, अनुमोदनता परमात्मा है, जो स्वयं से स्थित है, वो किसी के कारण नहीं है, किसी का अवकर्ता नहीं है, कोई उसका कर्म नहीं है, ऐसी अकर्ता स्वाभाविक वस्तुत्व, इसकी समझ जिसको पड़ती है, उसका निर्णय जिसको होता है, उसकी महिमा आए बिना रहती ही नहीं है, और महिमा आवे और उसके पीछे वो ना लगे ऐसा हो नहीं सकता, उसके पीछे लगे और विश्वास ना हो, विश्वास हो और दृष्टि ना हो, दृष्टि हो और संकित ना हो, ना भूतो ना भविष्यति, क्योंकि ये मार्ग स्वाधीनता का है, जिसने पर्याय की व्यवस्था और द्रव्य की व्यवस्था, पर्याय स्वभाव और द्रव्य स्वभाव जिसने समझा भली भांति, उसको पर्याय में करने का अभिप्राय मिट जाता है, मर जाता है, क्योंकि जो पर्याय की स्वाधीनता समझता है, पर्याय की स्वतंत्रता समझता है, पर्याय का सत्पना समझता है, पर्याय का क्रमबद्धपना समझता है, पर्याय थवा योग्य थाई छे वो जे समझे छे, वो परिणाम से ऊपर से दृष्टि मिट जाती है, और अपने से स्वयं सिद्ध द्रव्य सत्ता जो है वो मैं हूं वो समझ में आवे और दृष्टि उसके ऊपर न जाए, ऐसा नहीं हो सकता। तू दृष्टि उसके ऊपर जाए उसके लिए ऐसा निर्णय मत करना, तू स्वभाव से शुद्ध है, स्वभाव से परिपूर्ण है, स्वभाव से कृत्य कृत्य है, स्वभाव से लबालब भरा हुआ है, परिणाम के अंदर में मिथ्या दर्शन का अभाव या सम्यक दर्शन का सद्भाव, इसकी अपेक्षा भगवान आत्मा नहीं रखता। जिनके परिणाम के अंदर में आश्रव का अभाव करना और समर को प्रकट करना ऐसी अपेक्षा है, वो पर्याय दृष्टि मिथ्या दृष्टि है, क्योंकि जिसने परिणाम के अंदर में जो दोष है, भूल है, उसको तो मान लिया, समझ लिया, फिर वो भूल को ही दोहराते नहीं रहता, अभूल स्वरूप वस्तु के ऊपर आता है, और अभूल स्वरूप वस्तु पे आवे और दृष्टि न जावे ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि ये जो सत्ता जो अपने से स्वयं सीधे वो प्रकट सत्ता है, विद्यमान सत्ता है, हजरा हजूर सत्ता है, ज्वाजल्यमान सत्ता है, उसको प्रकट नहीं करना, प्रकट है वो व्यक्त है बिल्कुल, अव्यक्त नहीं है। परिणाम की सापेक्षता में परिणाम को व्यक्त कहा तो उसकी अपेक्षा से अपरिणामी को अव्यक्त कहा, लेकिन उसके अंदर में अपेक्षा यह थी कि परिणाम का उत्पाद होता तो परिणाम का व्यक्तपना और द्रव्य का अव्यक्तपना, लेकिन वास्तविक सत्य देखा जाए तो जो स्वयं सिद्ध है, जो परिपूर्ण है, जो कृत्य कृत्य है, वो अपने से है, तो अपने से है तो उसको जिसको पर की अपेक्षा नहीं है, जो निरपेक्ष तत्व है, निरालंबन तत्व है, निराधार तत्व, वो अपने से है, उसकी हयाती अपने से है, उसका अस्तित्व अपने से है, उसका होनेपना अपने से है। प्रभु एक बार इस द्रव्य स्वभाव को भली भांति गुरुदेव के निश्रा में, सानिध्य में, ये प्रवचनों के अक्षर दे के माध्यम से एक बार छठी गाथा को समझ ले प्रभु, क्योंकि अज्ञानी से ज्ञानी होने के लिए छठी गाथा, ज्ञानी से साधक होने के लिए भी यही बात है, और साधक से केवल ज्ञानी होने के लिए भी यही बात है, विधान एक ही है कि ध्येय स्वरूप परमात्मा सो मैं हूं, ध्यान सो मैं नहीं, मैं तो ध्येय स्वरूप, ध्यान का मेरे में अत्यंत अभाव है, क्योंकि पर्याय का अभाव है, ऐसी जो अपनी सत्ता है, पोते पोता की सत्ता रूपे वस्तु हुआ थी, मैं स्वयं अपने से वस्तु हूं, मैं वस्तु हूं तो मेरे अलावा जो कुछ भी हुआ वस्तु है, मैं जीव तत्व हूं तो बाकी सब अजीव है, भगवान आत्मा जीव है तो परिणाम मात्र अजीव है, अजीव मैंने जड़ नहीं, लेकिन मैं नहीं उस अपेक्षा से अजीव,
ऐसा जो अपना परमात्मा तत्व, ऐसा जो अपना स्वभाव भाव है, उसकी पहचान, उसके परिचय, उसके समीप जाकर, क्योंकि ये पूज्य गुरुदेव श्री के समय सार नाटक के प्रवचनों के माध्यम से देखा जाए तो आज का गुरुदेव का संतान कहां तक पहुंचा है कि दो कदम दूर है केवल ज्ञान से। जितनी बात उसको समझ में आई है उसके अंदर में स्यादवाद व्यवस्था, अनेकांतिक व्यवस्था, प्रमाण व्यवस्था, उसके ज्ञान में यथा तथ्य है। खाली द्रव्य को मानता पर्याय को नहीं मानता, खाली पर्याय को मानता द्रव्य को नहीं मानता, ऐसा नहीं है। लेकिन इस प्रमाण के अंदर में आकर, प्रमाण में आना बहुत जरूरी है अन्य द्रव्य से भिन्न होकर, लेकिन प्रमाण में आकर नई को निकालना और नई के अंदर में निश्चय नहीं सो मैं, निश्चय नहीं का विषय भगवान आत्मा सो मैं, सम्यक दर्शन का विषय परम प्राणामिक भाव सो मैं, ऐसा परमात्म तत्व ऊपर वजन आना, उसके ऊपर जोर आना, उसके ऊपर जम जाना, बैठ जाना, लीन हो जाना, एक जो वजन वहां पे जो पढ़ना चाहिए वो वजन आज तक वहां पे पढ़ा नहीं है। यदि पढ़ा भी है तो जितना पढ़ना चाहिए और जितनी मात्रा में पढ़ना चाहिए उतना और उस मात्रा में नहीं पढ़ा, क्योंकि स्वभाव के ऊपर दृष्टि पड़े तो उसका नाम ही संकित है। संकित कोई प्रकट करने की चीज नहीं है, संकित स्वयं अपने आप प्रकट होने वाली व्यवस्था है। जो अपने आप प्रकट होती है उसको प्रकट किया नहीं जाता, उसने आज तक संवर को प्रकट करने का प्रयत्न किया, आश्रव का अभाव करने का प्रयत्न किया, लेकिन इस गाथा के अंदर में गुरुदेव श्री ऐसा माल दिखाएंगे कि आश्रव का जन्म ही नहीं हो और सीधा संवर हो जाए, निमित्त के ऊपर से दृष्टि हटके निमितिक पे आना ही नहीं पड़े, सीधा स्वभाव के ऊपर आवे और संवर का जन्म हो जाए, ऐसा अद्भुत विधान पूज्य गुरुदेव श्री ने बताया। हमें कटिबद्ध होना होगा कि देखिए तत्व निर्णय बुद्धि से ही होता है और उसके लिए बुद्धि लगानी होगी, इसके पीछे पड़ना होगा, पीछे पड़े अपना आत्मा का शुद्धात्मा को विरह लगे और शुद्धात्मा की रुचि न जगे, ऐसा हो नहीं सकता। रुचि हो और पुरुषार्थ काम नहीं करे, ऐसा हो नहीं सकता। और मैं पुरुषार्थ की मूर्ति हूं ऐसा समझ में आ जाए, उसी का नाम पुरुषार्थ है, जब पता लग जाए तो इससे सरल और कुछ हो नहीं सकता। गुरुदेव श्री की जो देन है इस युग को, सही में भव्य जीव तो भूल नहीं सकते, कदम कदम पे उसकी याद आएगी आएगी और आएगी। प्रभु आप ये कहते रहो कि हमसे आपको समझण नहीं होती, हम मान लेंगे इस बात को, लेकिन आपको छोड़ेंगे नहीं। क्यों नहीं छोड़ेंगे? वो जैसे गुरुदेव से दृष्टांत देते हैं ना केशु भाई का, बढ़िया वाले, निमित्त कहीं था ही नहीं तो निमित्त कहीं था ही नहीं तो सुंदर सुकाम जाओ छो, तो निमित्त कहीं था ही नहीं पाकू करवा जाइए। बात तो अद्भुत है, अलौकिक है, महामहिम तत्व है। अपने से सिद्ध होने से, पोते पोता थी 70 रुपये वस्तु हुआ थी, होना त्रिकाल होता है, होना स्वाभाविक होता है, होना निरपेक्ष होता है, होना अपने आप होता है, होना किसी के कारण नहीं होता, परिणाम थाई छे ने स्वभाव होई छे, त्रिकाली द्रव्य होई छे, हुआ थी ना शब्द, पोते पोता थी 70 रुपये वस्तु हुआ थी, वस्तु हुआ थी, पोते पोता थी सिद्ध हुआ थी, वस्तु हुआ थी, कोई थी उत्पन्न थयो नहीं हुआ थी, अनादि छे अनादि, 70 रुपये ની સત્તા પોતે પોતાથી જ હૈયાતી હોવાથી કોઈ થી ઉત્પન્ન થયો નથી, માટે ભગવાન આત્મા જેને અમે શુદ્ધ કહેવા માંગીએ છીએ તે અનાદિ 70 રૂપ છે, અનાદિ હોવા રૂપ છે, પર્યાય તો થાય ને જાય। વસ્તુ જે છે એ તો રાગથી પૃથક, એ તો અનાદિ સત્તા છે, અનાદિથી હોવાવાળી ચીજ છે। अब जो अनादि से होने वाली वस्तु है और जो अनंत काल अपने आप स्वयं अपने से रहने वाली वस्तु है, उसको किसकी अपेक्षा?
अनादि अनंत जो है वो स्वयं से अपने आप है, कृत्य कृत्य है, परिपूर्ण है, तो उसलिए कर्ता कर्म की बात यहाँ पे लागू नहीं पड़ती। अकर्ता स्वाभाविक भगवान आत्मा अनादि अनंत ना, और अनादि अनंत अपने से स्वयं सिद्ध, स्वयं वस्तु, स्वयं परिपूर्ण, उत्पन्न बिना की चीज, विनाश बिना की चीज, ऐसा अद्भुत स्वभाव है अपना। ये त्रिकाली ध्रुव तत्व, ऐसा ध्रुव तत्व जो है वो मैं हूं, ऐसा विश्वास नहीं किया। ध्यान कोई करने की चीज नहीं है। उन्होंने बहुत ध्यान किया स्वभाव को प्राप्त करने के लिए, लेकिन जो स्वभाव में स्वयं उसको प्राप्त करना कहां है? जो मैं हूं उसको प्राप्त करने की चर्चा ही नहीं है, पर मैं हूं उसको प्राप्त करने के पीछे लगा रहा तो दृष्टि कहां रही? पर्याय के ऊपर। ये पर्याय दृष्टि क्यों बनी रही? किसी न किसी बहाने पर्याय का प्रेम, पर्याय की प्रीति, जो स्वभाव से स्वयं सिद्ध है, स्वयं शुद्ध है, जो स्वयं शुद्ध है उसको अशुद्धता या शुद्धता की अपेक्षा नहीं हो सकती। अशुद्धता भी पर्याय में और शुद्धता भी पर्याय में, और मैं तो स्वभाव से शुद्ध हूं तो शुद्ध हूं, उसको अशुद्धता का व्यय हो और शुद्धता प्रकट हो ऐसी अपेक्षा नहीं हो सकती, और ऐसी अपेक्षा है तो मैं शुद्ध हूं ऐसा माना नहीं, मैं शुद्ध हूं ऐसा माने और फिर अशुद्धता ठहरे और शुद्धता प्रकट हो ऐसी अपेक्षा रहे तो मैं शुद्ध हूं ऐसा तो माने ही नहीं। फिर तो मेरे को अशुद्धता है और शुद्धता प्रकट करनी है। वो बात तो ऐसे हुई पूज्य गुरुदेव श्री दृष्टि के निदान के तीसरे बोल के अंदर में जो कहते हैं, पहले धड़ा के मार प्रभु छो के पामर छो। बात यह है उन्होंने अनादिकाल से प्रभु बनने का प्रयत्न किया। प्रभु बनने का प्रयत्न वही करता है जो पामर होता है, जो पामर होता है वो प्रभु बनने का प्रयत्न करता है। जिसने अपने आप को पामर स्वीकार किया तो मैं पामर हूं, मैं स्वीकार किया तो उसकी पामरता कभी नहीं मिटेगी, और जिसने ये स्वीकार किया कि मैं प्रभु हूं उसकी पामरता टिक नहीं सकती। ये गुरुदेव का महामंगल बोध है, पामर मानने पर, पामरता का स्वीकार करने पर पामरता मिट नहीं सकती, कभी मिट नहीं सकती, और प्रभुता मानने पर पामरता टिक नहीं सकती। जे समय सर जी वहां कहे, जे आत्मा ने शुद्ध जाने से ये शुद्ध आत्मा मेड़े, जे आत्मा ने अशुद्ध जाने से ये अशुद्ध आत्मा मेड़े। तूने अपने आप को मैं शुद्ध परमात्मा हूं ऐसा माना ही नहीं, बोला लेकिन माना नहीं, विचार किया लेकिन माना नहीं, चिंतन में लिया लेकिन माना नहीं, घुटन किया लेकिन माना नहीं, धारणा की मर्यादा में रह गया, स्वयंसन की मर्यादा में रह गया, स्वभाव का ज्ञान श्रद्धा नहीं हुआ। मैं ऐसा श्रद्धेय तत्व हूं जिसमें श्रद्धा नहीं बसती, मैं ऐसा शुद्धात्मा हूं, ऐसा ज्ञायक आत्मा हूं जिसमें ज्ञान नहीं बसता, भेद नहीं, भेद को कोई अवकाश नहीं वस्तु स्वरूप के अंदर में। भेद तो सारा का सारा उपजा कर वस्तु का ज्ञान कराने के लिए, वस्तु को समझावे कैसे? तो व्यवहार से भेद उपजा कर आत्मा में ज्ञान है, दर्शन है, चरित्र है, ऐसा समझाया गया। लेकिन ये सारे के सारे अभेद रूप से, अभेद स्वभाव से, एक रूप से है, एक ज्ञाय भाव की बात करे ना, ज्ञाय एक भाव, एक भाव, एक भाव, ये चार भाव है वो प्रभाव है, एक भाव है वो ज्ञायक भाव है, चार भाव है वो परद्रव्य है, ज्ञायक एक भाव सो स्वद्रव्य है, उदय उपसंग स्वयंसंग सहित चार भाव कर्मकृत है, कर्म की सापेक्षता रखते हैं, कर्म के उदय अनुदय या अभाव की अपेक्षा रखते हैं, जबकि परम परिणामी भाव स्वभाव से निरपेक्ष है। ये स्वभाव को समझना होगा, स्वभाव का लक्ष्य करना होगा, स्वभाव को अंतरंग के अंदर में उसका तत्व निर्णय करना होगा। जीव ने तत्व निर्णय नहीं किया,
और निर्णय ऐसा हो कि अनुभूति में जैसा आवे ऐसा, उसमें कोई अंतर नहीं होता, इतनी मक्कमता होती है। ये चीज आज तक नहीं हुई, इसलिए आचार्य भगवान में सुधात्मा कौन से उसकी चर्चा उठाई। प्रभु सुधात्मा अपने से स्वयं सिद्ध होने से, अपने अपनी सत्तारूप वस्तु होने से, कभी भी उत्पन्न थता नहीं होने से, कभी भी उत्पन्न नहीं होता। अनादिकाल पहले उत्पन्न हुआ था, कभी उत्पन्न नहीं होता। जब उत्पन्न नहीं होता तो विनाश नहीं होता। कैसी अपनी वस्तु, कैसी महिमावंत वस्तु, कैसी अपूर्व वस्तु, अलौकिक वस्तु। प्रमाण एक सत्ता को तो उसने समझ लिया है। प्रमाण एक सत्ता को समझकर नई की दो सत्ता पे आया है। नई की दो सत्ता का विवरण है। भेद ज्ञान के लिए द्रव्य और पर्याय भिन्न भिन्न सत्ता है प्रभु, भिन्न भिन्न सत्ता है नाथ, भिन्न भिन्न सत्ता। अन्य पदार्थ से पर पदार्थ से भिन्न करने के लिए प्रमाण की मर्यादा में आने से वो एक सत्ता है। गुण पर्याय व द्रव्य उत्पाद वे ध्रुव युक्तम सत्य। द्रव्य गुण पर्याय पूरी एक वस्तु है, वो प्रमाण सत्ता है। प्रमाण सत्ता में आने से अन्य द्रव्य से भिन्न हो गया, एक द्रव्य दूसरा द्रव्य का कुछ नहीं कर सकता, ये सिद्धांत तय हो गया, वही प्रमाण की मर्यादा में आता। फिर ये बात जिसने स्वीकार कर लिया कि एक द्रव्य दूसरा द्रव्य का कुछ नहीं कर सकता, फिर वो बात कभी भी नहीं बोलेगा कि कर्म के कारण मैं दुखी हूं, संयोग में मेरे प्रतिकूलता है, अनुकूलता हो जाए तो निवृत्ति ले लूं, ऐसा विकल्प भी उसके अंतरंग में नहीं आता। क्योंकि अब जब एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य के साथ कोई संबंध ही नहीं है, दरेक पदार्थ अपने गुण पर्याय के अंदर में विस्तृत होते हैं, उससे आगे जेल जा नहीं सकते। ये बात जब समझ में आ जाती है तो प्रमाण की मर्यादा में है। प्रमाण में आ गया तो भी अटकना नहीं है, आगे चलना। नहीं से दो सत्ता, द्रव्य सत्ता और पर्याय सत्ता, भिन्न भिन्न सत्ता है, सत नहीं सत्ता है। प्रमाण में दो सत, द्रव्य सत और पर्याय सत, नहीं के अंदर में द्रव्य सत्ता और पर्याय सत्ता। सत्ता हमेशा निरपेक्ष होती है, स्वभाव हमेशा निरपेक्ष होता है। ये बात आज तक उसको अंतरंग के अंदर में भाई नहीं है। आत्मार्थियों का तो ऐसा अभिगम होना चाहिए, ऐसा अभिप्राय होना चाहिए कि बस इस गाथा के हृदय तक नहीं पहुंचेंगे तब तक आगे नहीं चलेंगे। गुरुदेव को समझने का विधान ही यही है कि जिस भी गाथा को लो, छठी गाथा, ग्यारहवीं गाथा, चौदहवीं गाथा, सत्तरवीं गाथा, इकतीस गाथा, जो भी गाथा, अड़तीस गाथा, तो बस उसके हृदय तक नहीं पहुंचे तब तक आगे नहीं बढ़े। पूज्य बेन श्री बहन हमेशा कहा करते थे क्या, पंडित होने का मार्ग नहीं है, ज्ञानी होने का मार्ग। रेडियस द रेडियस, मार्ग के अंदर में रेडियस को आपको रेडियस करना है। व्यवहार नहीं के अंदर में विस्तार का कोई शेष नहीं है, और निश्चय नहीं के अंदर में संक्षिप्तता के अलावा कुछ नहीं। निश्चय से संक्षिप्तता में आता है और व्यवहार से विस्तार में जाता है, उसलिए उसको महा इंद्रजाल कहा। नयो को प्रपंच कहा नियम सर परमागम। प्रभु ये बात समझनी होगी, क्यों ऐसा कहा आचार्य भगवान। स्वभाव से शुद्ध नई की अपेक्षा ही नहीं, नयातीत वस्तु, विकल्पातीत वस्तु, निर्विकल्प वस्तु, स्वाभाविक वस्तु, अपने से सिद्ध वस्तु, अपनी हयाती अपने से ऐसी वस्तु, अनादि से है ऐसी वस्तु, ऐसा अपना स्वभाव है। उसको अशुद्धता और शुद्धता का कोई प्रश्न ही खड़ा नहीं होता। अब जब आपको ये बात समझ में आ जाए कि मैं स्वभाव से शुद्ध हूं,
शुद्ध बुद्ध चैतन्य घन स्वयं ज्योति सुख धाम, ये बात जब समझ में आ जाए तो फिर अशुद्धता है और उसको टालना है प्रश्न ही खड़ा नहीं होता। और शुद्ध हूं तो शुद्धता प्रकट करनी है बात भी खड़ी नहीं होती। ये बात उसको भली भांति समझना होगा, ये बात उसने आज तक समझा नहीं है। उसलिए पदार्थ स्पष्ट होने के बावजूद भी बुद्धि में आ गया, लॉजिक में आ गया, लेकिन ज्ञान श्रद्धा में नहीं आया। परिणाम मात्र सरे प्रमोद अप्रमोद जड़ भाव है। प्रभु क्या कह रहे हैं? चेतन भाव से भिन्न भाव है, मेरे से भिन्न भाव है, तो उसकी अपेक्षा कैसे हो सकती है? पर्याय के अंदर में स्व समय पर समय की बात, पर्याय के अंदर में आविर्भूत तिरोभूत की बात, पर्याय के अंदर में दृष्टि कर वहां से दृष्टि हटा उसकी बात, लेकिन मैं तो हूं, अनादि अनंत एक हूं, एक रूप सत्ता हूं। प्रमाण से जानी वस्तु से आचार्य फिर शुद्धने के पक्ष में लाके खड़ा करते हैं। कहते हैं नया अतीत हो जाए। शुद्धने किसको कहते हैं? जो त्रिकाली ध्रुव परमात्म तत्व जैसा है वैसा बतला है उसका नाम शुद्धने। शुद्धने किसको कहते हैं? शुद्धने अपेक्षा से तो आत्मा शुद्ध नहीं है, आत्मा स्वभाव से शुद्ध है ऐसा जो कहता है उसका नाम शुद्ध नहीं है। तो नया शुद्ध नहीं कहता है कि वस्तु नया अतीत है। नहीं है कहता है शुद्ध नहीं, कितना प्रमाणित नहीं है। तो दूसरे की बात दूसरे का बतावे, बीजानी बात बीजाने था पहले नाम व्यवहार नहीं झूठा लाल है। सब कुछ उसकी जगह पर है, नहीं है ऐसा नहीं है, लेकिन स्वभाव को देखा जाए, स्वभाव के हृदय को देखा जाए, स्वभाव की व्यवस्था को देखा जाए तो वस्तु नहीं अतीत है। परमार्थ नहीं कहते उसको जो कहे वस्तु नहीं अतीत है। उसके शुद्ध नहीं से आत्मा शुद्ध नहीं है, स्वभाव से आत्मा शुद्ध है, स्वयं शुद्ध है, स्वयं सिद्ध है। शुद्ध नहीं से शुद्ध होता तो अशुद्ध नहीं से अशुद्ध हो जाता। नहीं सापेक्ष है और वस्तु तो नहीं से है, नहीं नया अतीत है। स्वभाव को स्वभाव से समझना होगा, अपेक्षाओं से नहीं। जब नयो में आकर दो सत्ता समझा तो द्वयो स्वभाव को और पर्याय स्वभाव को भिन्न भिन्न सत्ता के रूप में समझ, उसकी व्यवस्था को समझना होगा। और उसके अंदर में भी जब त्रिकाल उपादान और क्षणिक उपादान को समझ लेता है फिर तो निमित्त वाली चर्चा भी समाप्त हो जाती है। वो बात भी गुरुदेव से स्पष्ट करेंगे। मैंने अपने गुरुदेव को पकड़ कर रखे और ये बात मान के चले कि विश्व के अंदर में यदि कोई वक्ता है तो एकमात्र पूज्य गुरुदेव श्री है। उनकी बातों के अंदर में जो दिव्य ध्वनि जो निकलती है, जो प्रसारित होती है, वो सही में अपने आप में अद्भुत से अद्भुत है। और उनकी वाणी सुनते हुए अपने रोम रोम पुलकित हो जाए, ऐसी सी गर्जना रहती है उस वाणी के अंदर। और थे वो केसरी सिंह, और वो केसरी सिंह ने हम सभी के लिए, हम और आप सभी के लिए, भरत क्षेत्र के भव्य जीवों के लिए, पूरे विश्व के साथ में अकेले हाथ से झुमा, एक तरफ सारा विश्व और एक तरफ गुरुदेव अकेला। लेकिन केसरी सिंह था, एक ज्ञान गर्जना की तो सारे के सारे प्रलय को प्राप्त हो गए, सारे के सारे पाखंडों का महल को एक ज्ञान गर्जना से ध्वस्त कर दिया। कैसे गुरुदेव बोले आप मैंने कल्पना भी नहीं कर सकते। आप तीर्थंकर परमात्मा की वाणी में उसके ओम ध्वनि में तो जीव क्या करता है, क्या होता क्या है? तो सर्वांगी वाणी होती है और सर्वांगी वाणी सुनकर जीव अपना पक्ष जो होता है उस पक्ष को प्रबल करते हुए वहां से बाहर निकल जाता है। लेकिन गुरुदेव सर्वांगी बात करे और गायक के ऊपर ले आवे, सर्वांगी बात करे और गायक के ऊपर ले, ऐसा एक भी प्रवचन आपको नहीं मिलेगा जो भगवान आत्मा के ऊपर नहीं आया। तो हर जगह पे कहां कहां चेतना है, कहां कहां लाल बत्ती है, उसका ज्ञान कराते जाए और आत्मा का श्रद्धान कराते जाए।
निमित्त का ज्ञान कराते जाए, संयोग का ज्ञान कराते जाए, स्वभाव के ऊपर लेके आवे। ज्ञान को अवैध ग्राह्य ऐसा कहते हैं, ध्येय भी अवैध और ज्ञेय भी अवैध, उसका ज्ञान कराते जाए। प्रभु क्या बात है, अब कौन सी जहां पे हमें ले चले, ये पर्याय के पीछे कौन सी जहां है, जो पर्याय दृष्टि आज तक नहीं मिटी उसका कारण क्या है, क्योंकि तूने संकेत प्रकट करना चाहा, ये भी पर्याय दृष्टि है प्रभु, पर्याय दृष्टि है ना। तो एक बार वहां से बाहर आ जा, देह स्वरूप वस्तु तत्व जो है वो मैं हूं ऐसा विश्वास कर भाई। गुरुदेव जैसे गुरुदेव मिले और भगवान आत्मा समझ में नहीं आवे तो धूल पड़ी जीवन नहीं अंदर मान। करुणा नो अगाध प्रवाह, करुणा नो सागर, निष्कारण करुणा नो सागर। भाई तू भगवान आत्मा, भाई तू भगवान आत्मा, भाई तू परमात्मा, भाई तू त्रिकाल ध्रुव चैतन्य सत्ता तू छो, तू चेतन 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 वर्तमान में चेतन चेतन चेतन, यही तो अद्भुत अलौकिक सत्ता छो, एवं भान करावा वाला, एवं ज्ञान करावा वाला। गुरुदेव श्री मेड़ा प्रभु आ बात जिन्हें खाने पड़े छे ना એનો મોક્ષ તો નિશ્ચિત છે, એમાં તો કોઈ પ્રશ્ન જ નથી આવતો, પણ હા એને શ્રમ કરવો પડશે, સમજણ કરવી પડશે, દ્રષ્ટિ કરવી પડશે, નક્કી કરવું પડશે, નિર્ણય કરવો પડશે, ક્યોંકી ગુરુદેવશ્રીને ભગવાન બતા દિયા, અબ બતા દિયા તો ઉસ તરફ ચલના આપને કો હૈ, ગુરુદેવશ્રી ચલા નહીં દેંગે, દિશા દિખા દી, લેકિન દશા તો उस दशा पे चलना तो अपने को ही पड़ेगा। तो गुरुदेव श्री का मिलना ये मोक्ष को मिलना था। सही में इतनी सच बात है, ये स्वभाव की सत्ता को समझे जो स्वयं अपने से सिद्ध होने से, जो स्वयं स्वयं से ही सिद्ध होने से, स्वयं से ही सिद्ध होने से, स्वयं से ही सिद्ध होने से, पोते पोता थी, पोते पोता थी, पोते पोता थी, बीजा थी नहीं, निमित्त थी नहीं, भगवान थी नहीं, देवशास्त्र गुरु थी नहीं, ये बात तो उसको समझनी होगी। सुगंध साहब जो कहते हैं कि देव शास्त्र गुरु और पत्नी दोनों ही अशुद्धि का विषय है, संसार का विषय, ये बात ऐसा क्यों कहते ज्ञान, इतनी आखिरी बात उसको क्यों कहनी पड़ती है, क्योंकि तू समझता ही नहीं है। पर पदार्थ से छुड़ा है तो देव शास्त्र गुरु को आके छोटा, अब देव शास्त्र गुरु जहां पे जाने के लिए बोलते हैं वहां पे नहीं जाता। देव शास्त्र गुरु तुझे तेरा परमात्मा तत्व दिखा रहा है, तू स्वयं थी सिद्ध छुए वो दिखा रहे थे और उसके पास तू जाता ही नहीं। और पर्याय में इसका अभाव करे इसको प्रकट करे, इसका अभाव करे इसको प्रकट करे, यहां से प्रवृत्ति से निवृत्ति हो तो सारा काम करे। प्रभु तुझे देव शास्त्र गुरु की कोई कीमत ही नहीं, बात तो ये समझनी होगी कि अपने अपने रूप सत्ता हो, सत्ता रूप वस्तु होने से, अपने रूप सत्ता रूप वस्तु होने से, अपने से स्वयं सत्ता रूप वस्तु होने से किसी का आधार नहीं, किसी का कारण नहीं, किसी का वो कर्ता नहीं, कोई उसका कर्म नहीं, कोई उसका ज्ञेय नहीं, किसी का वो ज्ञाता नहीं, ऐसी वस्तु कर्ता कर्म नहीं, ज्ञाता ज्ञेय नहीं, निमित्त नैमित्तिक नहीं, ऐसी वस्तु अकर्ता रूप वस्तु उत्पन्न ही नहीं होता, व्यय नहीं होगा, ऐसी एक रूप वस्तु अनेकता की अपेक्षा नहीं, अनेकता का भेद नहीं, ऐसी अद्भुत बात, अलौकिक बात इस गाथा में पूज्य गुरुदेव ने स्पष्ट की। ऐसी सत्ता, ऐसी सत्ता, मेरी ऐसी सत्ता, स्वयं सिद्ध सत्ता, अपने से रहने वाली सत्ता, अनादि से बिना उत्पाद की, बिना उत्पन्न होने वाली एक रूप रहने वाली सत्ता, कभी विनाश नहीं होगा ऐसी सत्ता,
क्या चाहिए होगी, प्रभु सम्यक दर्शन जोईए छे, परिग्रह छे। तो अपरिग्रह आत्मानो अभिनय करे छे त्यारे सम्यक दर्शन जोईए छे એવો ભાવ ઉત્પન્ન થાય છે। સ્વભાવ કી મહિમા જેસે આની ચાહીએ એસી આઈ નહીં। સ્વભાવ કી મહિમા આવે જિસ પરિણામ કે અંદર ઉસ પરિણામ કા નામ સંકેત હૈ, ક્યોંકિ સ્વભાવ કી મહિમા આવે તો દ્રષ્ટિ સ્વભાવ કે ઉપર જાતી હી જાતી હૈ, ઓર સ્વભાવ કે ઉપર દ્રષ્ટિ જાવે તો ઉસી કા નામ સંકેત હૈ। अकर्ता तत्व में हूँ, अपरिणामी भगवान आत्मा में हूँ, निष्क्रिय हूँ, ध्रुव हूँ, कुटस्थ हूँ, चिदानंद घन बिंब हूँ, परम परिणामिक भाव हूँ, सकल निरावरण अखंड एक प्रत्यक्ष प्रतिभासमय अविनश्वर परिणामिक परम भाव लक्षण निज परमात्मा द्रव्य तेज हूँ छू, ऐसा विश्वास एक बार के लिए, क्योंकि सत्ता समझ में आवे तो विश्वास हुए बिना नहीं रहे। सारी बात इस गाथा के अंदर में आचार्य भगवान ने की और सारी बात मुझे गुरुदेव श्री ने जिस तरह से स्पष्ट की कि माने कोई अद्भुत से अद्भुत बात, अलौकिक से अलौकिक बात, ऐसा आत्मा उसको कभी समझ में ही नहीं आया। होते प्रकट तत्व, हाजरा हजूर तत्व, विद्यमान तत्व, ज्वाजल्यमान तत्व, व्यक्त तत्व, प्रत्यक्ष तत्व, कभी परोक्ष नहीं होता। अब पर्याय में दृष्टि नहीं की तो पर्याय की अपेक्षा से उसको परोक्ष कहा गया। अब पर्याय ये स्वीकार करे कि मैं परमात्मा हूं तो प्रत्यक्ष की प्रत्यक्षता हो जाए, ऐसा अद्भुत से अद्भुत परमात्मा तत्व इस छठवीं गाथा के माध्यम से आचार्य भगवंतों और गुरुदेव के सानिध्य में रहकर अपन जितना इसका स्वाध्याय हो पाएंगे करेंगे और इस बात का निर्णय करेंगे कि मैं कैसी वस्तु। जिस भाव से आचार्य भगवान कहते हैं कि प्रमत्ता प्रमत्त से रहित भगवान आत्मा, तो कैसा रहित आत्मा, रहित की अपेक्षा रखने वाला आत्मा है, सही तो नहीं है लेकिन रहित की अपेक्षा रखने वाला आत्मा है वैसा भी नहीं है। तो जैसा आत्मा आचार्य भगवान ने बताया है, जिस विधि से बताया, जिस तरह बताया, वहां पर मैंने गुरुदेव परमात्मा तत्व को जिस दृष्टि से देखते हैं, अपन भी परमात्मा तत्व को उस दृष्टि से देखें, अपनी दृष्टि से नहीं, अपनी समझ का एक पोटला बांधकर एक तरफ रख दे, और जिस दृष्टि से गुरुदेव भगवान आत्मा को देखते हैं और दिखाते हैं, उस दृष्टि से भगवान आत्मा को समझने की कोशिश करें, और वो समझ में ना आवे ऐसा तीन काल में हो नहीं सकता। गुरुदेव श्री के अपने स्वभाव की महिमा आवे, स्वभाव का निर्णय करे और उसको उसका विश्वास नहीं आया, ऐसा हो नहीं सकता। उसको पता चल जाता है मेरा मोक्ष होने वाला है, उतना खुद निसंग हो जाता। तो ऐसा अद्भुत से अद्भुत तत्व, अलौकिक से अलौकिक तत्व, परम तत्व, परमात्मा तत्व, परमार्थ तत्व, सत्यार्थ तत्व, भूतार्थ तत्व, ऐसा परमात्मा मैं हूँ, ऐसा सभी का ज्ञान श्रद्धांत सभी के अंतरंग में सहज मात्र से हो, उसी मंगल भावना के साथ।